हेलो बेबी। और मेरा बेबी क्या कर रहा है? अच्छा अच्छा, और सुनाओ क्या कर रहे हो, रोटी खाई? अच्छा अच्छा, और बताइए। मैं तो बस मौसम एंजॉय कर रही हूँ, पॉपकॉर्न खा रही हूँ और आलू के चिप्स खा रही हूँ, फ्राइज़। जी, और आप बताइए, खाते हैं आप पोटैटो चिप्स? अच्छा, मुझे तो बेहद पसंद है, मैं तो रोज़ खाती हूँ बनाकर, खुद ही बनाती हूँ मैं। जी, कभी बताऊँगी रेसिपी, टाइम मिला तो खुद बनाना। क्यों, मैं क्यों खिलाऊँ आपको? आप क्या मेरे पति हैं? नहीं, नहीं, मैं तो अपने पति को बना के खिलाऊँगी अच्छे-अच्छे खाने। ना, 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 मैं आपको क्यों खिलाऊँ? नहीं, आप मेरे पति नहीं हो, आप मेरे दोस्त हो ना, तो दोस्त बन के रहो बस। अच्छा, वही छोड़ो बेबी, कोई और बात करो बस। हाँ, हाँ, तो मेरे बॉयफ्रेंड हो, बस कोई और बात करो। अच्छा बेबी, आपको एक बात पता है? अच्छा बेबी, आज मैं सो रही थी, आपको पता है मेरे साथ क्या हुआ? बेबी, बस ऐसी बात है ना, आप सुनोगे ना, आप बोलोगे, आप हँस पड़ोगे। बेबी, मैं सो रही थी, मैं सोते-सोते बेड से नीचे गिर गई। बेबी, इतनी ज़ोरदार लगी है मेरे। बेबी, बस मैं नींद में गिर गई यार। बेबी, मैं सो रही थी, सोते-सोते नींद से गिरी हूँ, मम्मी भी आ गई, मम्मी ने बोला ये क्या तरीका है सोने का, कैसे सोती हो बेहोश होकर? मम्मी तो इतना ज़्यादा गुस्सा नाराज़ हो जाती है ना मेरी। कहती हैं रात भर मोबाइल चलाओगी तो ऐसे ही होगा। कहती हैं रात भर मोबाइल चलाती हो, देर से सोती हो, फिर देर से उठती हो, ऐसे बेहोश होकर सोती हो कि बस। बेबी, मैं क्या करूँ, मुझे नींद ही इतनी अच्छी आती है। बेबी, मेरे रूम में जितना शोर मचा लेना, कोई मेरी आँख नहीं खुलती। बेबी, रुको ज़रा, रुको, मेरी सहेली का कॉल आ रहा है, मैं बाद में बात करती हूँ। ओके बेबी, बाय।